हेलो दोस्तों। मेरा नाम सतीश है। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, ये मेरे सामने एक चाइना सीआरटी टीवी का किट है। तो ये कस्टमर के घर से लेके आया हूँ और ये मेरे पास ये सीआरटी टीवी का ट्यूब है। ये देखिए दोस्तों, तो मैं इस टीवी पे इसका रिपेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों, इस टीवी में पावर सप्लाई का फॉल्ट था दोस्तों। तो इस चाइना किट में पावर सप्लाई का फॉल्ट था। हाई वोल्टेज के कारण इसका पावर सप्लाई जल गया था। तो कस्टमर ने कहीं और रिपेयर करवा लिया था, तो इसको बाहर मैकेनिक ने पावर सप्लाई लगा के इसको एक बार रिपेयर किया था। तो मैं अभी इसको पलटा के दिखाता हूँ दोस्तों। देखिए कैसा किट है। ये देखिए दोस्तों, बहुत साफ सुथरा और नया किट है दोस्तों। तो इसमें बाहर मैकेनिक ने पावर सप्लाई लगाया था। तो अभी मेरे पास रिपेयर के वास्ते लाने के बाद तो मैं इसमें अभी मैक्सिमम जितने भी पार्ट्स गए थे वो सब चेंज करके इसका पावर सप्लाई ठीक किया हूँ। देखिए दोस्तों, ये 1802, ये जो ट्रांजिस्टर है 1802। तो इस जगह पे पावर सप्लाई था दोस्तों, चाइना का पावर सप्लाई मॉड्यूल। तो मैंने ये 1802 यहाँ का पीएफ, ये मैक्सिमम कैपेसिटर, मेन कैपेसिटर और ये प्रीसेट, ये सब मैंने, और इसके चारों के चारों डायोड, ये सब मैंने चेंज करके इसका पावर सप्लाई बनाया हूँ दोस्तों। इसका ओरिजिनल पावर सप्लाई मैंने बनाया। बाहर मैकेनिक ने तो इसका ओरिजिनल पावर सप्लाई नहीं बनाया था, इसको लगाया था चाइना का मॉड्यूल। तो मैंने इसका ओरिजिनल पावर सप्लाई बनाया। तो इसका पावर सप्लाई कैसा बनाना है तो इसके बारे में मेरे चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो है, तो आप वो जाके वीडियो देख सकते हैं। तो मैंने इसका पावर सप्लाई में देखिए ये चारों के चारों डायोड चेंज किया है। और यहाँ पे ये जो अपना क्या बोलते हैं इसको, ऑटो कपलर के जो रीडिंग है, प्राइमरी वाइंडिंग की रीडिंग है और सेकेंडरी वाइंडिंग की रीडिंग, ये दोनों वाइंडिंग चेक करके, सेकेंडरी वाइंडिंग में तो कुछ फॉल्ट नहीं था दोस्तों, प्राइमरी वाइंडिंग में फॉल्ट था। तो 1802 ट्रांजिस्टर और यहाँ पे एक पीएफ नहीं था, और जो भी पार्ट्स गए थे वो सब मैंने चेंज किया। इसका चेंज करने के बाद ये किट चालू है दोस्तों। तो चालू होने के बाद इस पर फॉल्ट, बहुत बड़ा फॉल्ट आ रहा है दोस्तों। तो एक बार मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ, बने रहिए। तो दोस्तों, मैं भी इस किट को चालू करके दिखाता हूँ, तो बनी रहिए फ्रेंड्स मेरे साथ। तो देखिए, ये अभी मैं लाइव चालू करके करने जा रहा हूँ। तो चालू करने के बाद इसमें फॉल्ट क्या आता है आप देखिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें देखिए साउंड कैसा है, कितना साउंड आ रहा है दोस्त फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आगे टीवी चालू है। ये देखिए फ्रेंड्स, साउंड देखिए, साउंड सुनिए आप। ये देखिए कितना साउंड आ रहा है। आप ऐसे ही इस टीवी को एक 10 मिनट के लिए चालू कर दिया ना, चालू करके रखेंगे तो इसका इनपुट ट्रांजिस्टर हीट होके उड़ जाएगा। 1802 ट्रांजिस्टर, आप सुन लिया ना इसका साउंड, इसका इनपुट ट्रांजिस्टर। अब मैं हाथ लगा के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, जस्ट एक 2-3 मिनट ही में मैं इसको चालू कर किया था, तो इसका इनपुट ट्रांजिस्टर इतना हीट हो रहा है कि आप 10 मिनट या 15 मिनट के लिए इसको चालू रखेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही ब्रेक हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। इसके दोनों भी रेजिस्टेंस है, ये दोनों भी रेजिस्टेंस, एक ड्राइवर रेजिस्टेंस है और एक मेन 300 वोल्टेज का रेजिस्टेंस, जो इसको हीट से बचाने के लिए लगाया हुआ है, कंट्रोल करने के लिए, इसका वोल्टेज कंट्रोल करके इसको ये ट्रांजिस्टर हीट नहीं होना, इसलिए इसको बचाने के लिए लगाया था। तो सब वो ट्रांजिस्टर रेजिस्टेंस भी हीट हो रहा है और 1802 ट्रांजिस्टर भी हीट हो रहा है। और
इसमें ये साउंड तो इतना कर रहा है कि आप सोचिए मत, इतना साउंड कर रहा है। तो इससे क्या होता है कि बहुत जल्दी टीवी ख़राब हो जाएगा, बहुत जल्दी ये किट ख़राब हो जाएगा। तो इसका मैंने सॉल्यूशन कर दिया है। अब मैं इसका सॉल्यूशन आपको बताता हूँ, और आपको इस सॉल्यूशन से कुछ सीखने के लिए मिले तो प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए प्लीज़ दोस्तों, प्लीज़। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है दोस्तों। वीडियो बनाना, एडिट करना, उसमें आपको कैसा लगता है इस आधार से बनाना, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है दोस्तों। तो कभी भी अगर ऐसा साउंड हो या इनपुट ट्रांजिस्टर बहुत हीट हो रहा हो, आपके पास आएंगे। आप जब भी आप रिपेयर करेंगे किट को तो पहले आप चलाइए, 10 मिनट, 20 मिनट, 30 मिनट चलाइए। उसके बाद चेक कीजिए कि कौन सा पार्ट्स हीट हो रहा है क्या, इनपुट ट्रांजिस्टर हीट हो रहा है क्या, या आउटपुट ट्रांजिस्टर हीट हो रहा है क्या, या कुछ दूसरा कुछ हीट हो रहा है क्या इसमें, या ईएसटी हीट हो रहा है क्या, कुछ वोल्टेज में प्रॉब्लम आ रहा है क्या। आप पहले वो सब चेक कीजिए दोस्तों। चालू करने के बाद आप 10 मिनट 15 मिनट चला के चेक कीजिए, उसके बाद ही आप कस्टमर को हैंड ओवर कीजिए। तो इसमें तो मैंने चेक किया है, साउंड तो बहुत आ रहा है, और उसके साथ ही इनपुट ट्रांजिस्टर 1802 ट्रांजिस्टर बहुत हीट हो रहा है दोस्तों, बहुत मैक्सिमम हीट हो रहा है। तो इसका सॉल्यूशन मैंने निकाला है, इसका सॉल्यूशन मैं बताता हूँ। यहाँ पे एक इनपुट ट्रांजिस्टर की जगह जो 1802 है ना, इसके बाजू में देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे 1802 है, और ये दो रेजिस्टेंस है। मैंने अभी अभी बताया था, ये दो रेजिस्टेंस है। ये दो रेजिस्टेंस भी उसके साथ हीट हो रहे थे। और उसके बगल में ये एक ट्रांजिस्टर है दोस्तों, इसका नंबर है 3807। ये ट्रांजिस्टर, ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर है दोस्तों। इस 1802 को चलाता है, ये पल्स भेजता है दोस्तों। तो ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर मैं चेंज करूँगा। चेंज करने के बाद आप देखिए इसमें साउंड आता है कि नहीं आता है। बने रहिए दोस्तों मेरे साथ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अब इसका ट्रांजिस्टर निकाल दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका नंबर देखिए आप। देखिए, मैं नहीं दिख रहा है, ये 3807 ट्रांजिस्टर। अब मैं इसकी जगह एक नया वाला ट्रांजिस्टर लगाऊंगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, 3807। अब मैं इसको लगाने के बाद आप साउंड देखिए और हीट भी चेक कीजिए। आप भी आप जब बनाएंगे तो आप भी इस तरीके का ये ट्रांजिस्टर चेंज करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने अब इसका ट्रांजिस्टर चेंज कर दिया है। ये देखिए यहाँ पे है, मैं अभी पलटी करके भी दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए नया वाला ट्रांजिस्टर मैंने लगाया है अभी जस्ट। अभी मैं इसको चालू करके आपको इसमें पिक्चर भी चला के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। बने रहे फ्रेंड्स। अब देखिए इसमें साउंड आता है कि नहीं आता है। अब देखिए, अब मैं चालू करने जा रहा हूँ लाइव। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए मैं चालू करने जा रहा हूँ। आप बने रहे मेरे साथ। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, टीवी चालू हो गया। आप सुन सकते हैं कुर्र करके। अब इसमें कुछ भी साउंड नहीं है, या ट्रांसफार्मर का साउंड नहीं है, कुछ भी साउंड नहीं है। ये देखिए सामने टीवी चल रहा है। ये देखिए, मैं अब इसमें पिक्चर लगा के भी दिखाता हूँ फ्रेंड्स। बने रही। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं पिक्चर लगाने के बाद दिखाता हूँ फ्रेंड्स। देखिए दोस्तों, मैंने चालू कर दिया है इसका सेंसर लगा के। अभी देखिए मैं इसका सेंसर लगाया हूँ। तो इसमें क्या है, थोड़ा रिमोट से चेंज करने का था। ये देखिए दोस्तों, ये देख लीजिए दोस्तों, अब इसका वोल्टेज भी ठीक है, सब कुछ ठीक है। इसका इनपुट ट्रांजिस्टर हीट नहीं हो रहा है। अब बस 3807 ऐसा कुछ भी साउंड आ रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो 3807 ट्रांजिस्टर चेंज कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। 100% सॉल्व हो जाएगा। मैंने इसके पहले भी ऐसा प्रॉब्लम सॉल्व किया था, पर मैंने वीडियो में नहीं बनाया था। अब मैं सोचा कि मेरे मैकेनिक भाइयों को इसके बारे में लाभ मिले, कुछ सीखने के लिए मिले। तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो इसका इनपुट ट्रांजिस्टर हीट नहीं होगा।
और इसका क्या है, ट्रांसफार्मर हीट नहीं हो जाएगा, आगे भी कुछ फॉल्ट नहीं होगा, और इसका बहुत जल्दी पावर सप्लाई भी ख़राब नहीं होगा। तो आप मैक्सिमम इस पर ध्यान देके ये आप सोल्यूशन कर दीजिए, 380 वर्जन ट्रांजिस्टर चेंज कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगा। तो मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।